दोस्तों, आपने दुनिया में बहुत तरह के ट्रैक्टर देखे होंगे, लेकिन क्या आपने दुनिया के सबसे छोटे ट्रैक्टर को देखा है? वैसे ट्रैक्टर को बनाया है फेमस यूट्यूबर मिस्टर इंडियन हैकर ने। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, दिलराज भाई इस वीडियो में लगातार ही बड़े से लेकर छोटे ट्रैक्टर को एक साथ खड़ा कर देते हैं और फिर सभी ट्रैक्टर को वो एक एक बार चलाते हैं। और अब बारी आती है सबसे छोटे ट्रैक्टर की। साथ ही मैं आपको बता दूं, ये ट्रैक्टर फुल्ली रिमोट कंट्रोल है और इस ट्रैक्टर को बनाने में लगभग 6 महीने का वक्त लगा है। और दिलराज भाई जब इस ट्रैक्टर को चलाने गए तो जैसे कि आप देख सकते हैं ट्रैक्टर की स्पीड कितनी ज्यादा है। दोस्तों, वीडियो को लाइक, साथ ही चैनल सब्सक्राइब कर लेना।